अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू माय डियर स्टूडेंट्स एंड व्यूअर्स ऑफ शाहीन लीडर्स एकेडमी। हियर इज़ डायरेक्टर शाहीन लीडर्स एकेडमी गिविंग यू द इंफॉर्मेशन अबाउट द इंडक्शन ऑफ एयरमैन इन पाकिस्तान एयरफोर्स इन द रीसेंट एंट्री विच हैज बीन पब्लिश टुडे इन नेशनल न्यूज़पेपर्स एंड द सेम इंडक्शन प्रोसेस हैज़ ऑल्सो बीन अपडेटेड ऑन द ऑफिशियल वेबसाइट ऑफ पाकिस्तान एयरफोर्स। So, gentlemen, now as I have earlier uploaded the videos regarding the basic criteria of the aero trades, and then we have uploaded the basic criteria of physical fitness and drill instructors, their joining, their different procedure of the test, and certain conditions and requirement we have studied in detail. So now we want to share on behalf of the faculty of the Shaheen Leaders Academy. Here I want to tell you how you can join Pakistan Air Force as a policeman. Policeman, it's a second name in Pakistan Air Force that is known as Provost. Provost NCO. NCO stands for non-commissioned officer. So you will join Pakistan Air Force directly as a corporal technician. Corporal technician is equal ranks to the Naik of Pakistan Army and leading of Pakistan Navy. These are, you can say, on the shoulders of a corporal, there are two putties on the right shoulder straps and the left shoulders. These two putties known as in Urdu language, we can say it putty, but in strap, in English language, we can say strap. These are two straps here. In the pics, you can see that there is one armlet on the left shoulder of this Provost NCO. Here you can see on the screen that there is a Provost NCO standing at a place of duty. You can see here, this is the Provost NCO. Can join Pakistan Air Force as a Provost NCO. He is putting on this uniform CCD camouflage combat dress, and there is another working dress that is blue uniform of Pakistan Air Force. He is just putting on this, you can say, life jacket, and standing. He is performing his duty with SMG, submachine gun, and this is the armlet which is showing PF Police. This is an armlet which is placed on his left arm. So this is a red cap on his face, and due to corona he is putting on this mask on his face. And there is a vehicle for the visit of a Provost officials at the various areas of Pakistan Air Force. So gentlemen, we shall not go in detail, but I will tell you about the certain criteria and the requirement of Provost NCOs, that how you can join Pakistan Air Force as a Provost NCO, what are the basic tests, what are the basic requirements to join PAF as a Provost NCO. Now we shall proceed to the certain slides which are related to the criteria of Pakistan Air Force Provost trade. Now we proceed. So gentlemen, look here. I think I'm going to speak English, which may not be easy for you people, and some people may not get me what I'm talking to them. Here I would explain all the things regarding the Provost trade and its requirement in Urdu language. So inshallah we shall continue. Main ab darmiyan mein thoda sa switcher karta hu Urdu ki taraf. Aap ye dekh sakte hain ki criteria for Provost. Provost means policeman of Pakistan Air Force. This is a uniform service which I have shown you in the very starting pic of this video, that he was putting on the uniform of Pakistan Air Force. And ultimately, if you have cleared all the tests and you have been selected finally for Provost NCO, then you will be putting on this uniform tomorrow by the grace of Allah Almighty, and you will be defending your motherland, and you will be participating your own contributions in the defense of our motherland. So dear students, now we see the main requirement for Provost NCO. He must have passed matric with science, yani ki matric with science first division to nahi hai isme, 55% number aap lenge to phir bhi aap eligible hain, lekin 55 se aapke number kam hue beta to aap Provost NCO nahi ban sakte hain. Aur agar aapne matric arts ke sath pass kiye to phir bhi aap air force mein as a Provost NCO apply nahi kar sakte hain, yani ki aapke matric mein 578 number hone chahiye 1050 wali matric mein, aur 650 number hone chahiye 1100 wali matric mein se. Next, jo aapke english ke marks hain वो आपके 68 होने चाहिए 150 में से, यानी कि 45% मार्क्स आपके इंग्लिश में होने चाहिए. क्यों बार बार इंग्लिश है? इंग्लिश ऑफिशियल लैंग्वेज है भाई एयरफोर्स की, उर्दू में बात नहीं की जाती. जैसे शुरू में मैंने जनाब अपना लेक्चर इंग्लिश में शुरू कर लिया था, लेकिन मैंने अभी स्विच इसी उर्दू पर की है, ताकि हमारे ऐसे बच्चे जिनको अभी इंग्लिश की सही समझ नहीं आती, ताकि उनको आसानी से समझ आ जाए जो बात मैं उनको बताना चाहता हूँ. आगे जो एज का क्राइटेरिया है प्रोवोस्ट एनसीओ का, वो है 17.5 साल से लेकर 22 साल तक. जी आगे हम प्रोसीड करते हैं नेक्स्ट स्लाइड की तरफ.
डियर स्टूडेंट्स, एक प्रोवोस्ट एनसीओ की जो हाइट है, उसका जो कद बुत है वो कितना होना चाहिए? 175 सेंटीमीटर जनाब, 5'9" 5'9" का कद जो है ये जीसी के लिए भी मांगा जाता है, और जो आपके इंस्ट्रक्टर हैं उनके लिए तो 5'10" की रिक्वायरमेंट है। जीसी और प्रोवोस्ट के लिए दोनों एक जैसी की हाइट मांगी जाती है, क्योंकि भाई अगर कोई बाहर से बंदा विजिट करता है पाकिस्तान एयरफोर्स के गार्ड रूम को, पाकिस्तान एयरफोर्स के जो गार्ड रूम्स होते हैं दे आर एक्चुअली द फेस ऑफ द पाकिस्तान एयरफोर्स, वेयर दीज प्रोवोस्ट एनसीओज आर स्टैंडिंग एंड परफॉर्मिंग देयर ड्यूटीज एंड मेंटेनिंग द एंट्री एंड एग्जिट ऑफ द पाकिस्तान, यू कैन से पाकिस्तान एयरफोर्स के जो वहाँ पे विजिटर्स होते हैं उनको ये सारा उनकी चेक इन चेक आउट कर रहे होते हैं, एंट्री एग्जिट, और उनको एंट्री की परमिशन दे रहे होते हैं एज पर देयर प्रोसीजर्स एंड देयर पॉलिसीज एंड द डायरेक्शंस ऑफ देयर सीनियर कमांड। तो अब हम ज़रा देखते हैं कि जो इसकी हाइट है वो 5'9" है, छोटी हाइट 5'8" 7" नहीं चलेगी भाई। एक शेर जवान खड़ा होना चाहिए गार्ड रूम पे, एक पुलिस मैन, एक रौबदार शख्सियत होनी चाहिए, ठीक है। छोटा सा कद होगा तो फिर लोग उससे डरेंगे भी नहीं, और जब ये हाइट वाला खड़ा होगा तो लोग वैसे ही हाइट वाले को देख के जनाब थोड़े से होशियार हो जाएंगे, भाई पुलिस मैन हमसे कोई भी सवाल जवाब कर सकता है। तो इसी ये हाइट है, इसके पीछे कोई ना कोई विजडम होता है, डिफेंस फोर्सेज में कोई भी काम किया जाता है उसके पीछे विजडम ज़रूर होता है जी। नेक्स्ट, टेस्ट टू बी कंडक्टेड, कौन से टेस्ट होंगे प्रोवोस्ट एनसीओ के? एक बात यह है कि प्रोवोस्ट एनसीओ फिजिक्स और मैथ से तो जान छूटी भाई इनकी, सिर्फ इन्होंने इंटेलिजेंस टेस्ट देना है, इंग्लिश देना है, पर्सनैलिटी टेस्ट होगा, इंटरव्यू होगा इनके उसी सेक्शन सेंटर या वहाँ पे बैठे साइकोलॉजिस्ट या किसी ऑफिसर के साथ जो कि वहाँ पे आपका बेसिक इंटरव्यू लेंगे, ठीक है। इंटेलिजेंस टेस्ट में मैंने पहले आपको बता दिया है 100 मार्क्स का होगा, 100 एमसीक्यूज होंगे, 40 मिनट्स अलाउ होंगे, इंग्लिश 50 एमसीक्यूज का होगा, 25 मिनट्स आपको इसमें अलाउ होंगे या 30 मिनट्स तक तकरीबन आपको टाइम दिया जा सकता है, और पर्सनैलिटी का टेस्ट जो है 125, 130, 140 क्वेश्चन भी आपसे पूछे जा सकते हैं जिसमें आपकी पर्सनैलिटी का बड़ा डीपली और माइन्यूटली एनालिसिस किया जाता है कि आइदर यू आर फिट फॉर पाकिस्तान एयरफोर्स आर नॉट। देन इंटरव्यू में भी आपकी जो पर्सनैलिटी है, वे ऑफ टॉकिंग है, आपका जो जनरल नॉलेज है, करंट अफेयर्स हैं, या आपका जो एक राइट और रॉन्ग का जो कंसेप्ट है, वो सारी चीज़ें इसमें एनालाइज की जाती हैं। देन आपका मेडिकल एग्जामिनेशन होगा, मेडिकल एग्जामिनेशन में आपका सारा फिजिकल चेकअप होगा, आप तैयार होके जाएं, साफ़ सुथरे नहा धो के अपने जनाब, आप अंडर शेव ये वो सारी चीज़ें साफ़ सुथरी करके जाएं, ठीक है। गंदे जिस्म के साथ नहीं जाना वरना जनाब आपकी वहाँ पर बड़ी बिजती हो जाएगी, ठीक है। तो बिजती होनी भी चाहिए, जो बंदा अपने जिस्म की सफाई का ख्याल नहीं कर सकता वो फिर कुछ भी नहीं कर सकता, लिहाजा साफ़ सुथरे होके अपने आप को क्रीम पाउडर लगा के ठीक होके तैयार होके जाओ, ठीक है, जिस दिन आपका वहाँ पे मेडिकल एग्जामिनेशन होना है। साफ़ सुथरे कपड़े पहन के जाएं, गंदी जुराबें, मैले कुचैले अंडरवेयर और गंदी पेंटें शर्टें पहनने की ज़रूरत नहीं है। अपना इंप्रेशन अच्छा दें, फर्स्ट इंप्रेशन दें और बेहतरीन इंप्रेशन दें, जिस तरह ये कहा जाता है फर्स्ट इंप्रेशन इज़ दी लास्ट इंप्रेशन। देन आ जाता है आपका इंटरव्यू, ये वो इंटरव्यू है जो कि फाइनल इंटरव्यू होगा, एयर हेडक्वार्टर की टीम आपसे आके लेगी, HRI डायरेक्टरेट ऑफ ह्यूमन रिसोर्स इंडक्शन एयर हेडक्वार्टर पेशावर की जो टीम आएगी स्पेशली आपको आके चेक करेगी, आपकी कंप्लीट एनालिसिस होगा इंटरव्यू में, देखेंगे कि आप फिट हैं या आप अनफिट हैं एयरफोर्स के लिए, इसके भी मार्क्स शामिल होते हैं, इसमें भी आपको फेल पास किया जा सकता है, लिहाजा तैयार होकर जाएँ, अपने जनरल नॉलेज को, आपके अपने जो मैटर के सब्जेक्ट्स हैं उनको रेडी करके जाएँ, पाकिस्तान एयरफोर्स के बारे में लिटिल बिट नॉलेज ज़रूर लेके जाएँ, ठीक है। और उसके बाद जनाब फाइनली आपकी शॉर्ट लिस्टिंग होगी, शॉर्ट लिस्टिंग के बाद आपको कॉल अप लेटर जारी किया जाएगा पाकिस्तान एयरफोर्स एयर हेडक्वार्टर पेशावर की तरफ से, फिर जनाब आप अपनी ज्वाइनिंग देंगे, अपना जो करीबी आपका ट्रेनिंग सेंटर होगा कोहाट में जाके जहाँ पे आप अपनी इनिशियल ट्रेनिंग करेंगे, इनिशियल मिलिट्री एजुकेशन ट्रेनिंग के बाद आपको फिर ट्रेड ट्रेनिंग के लिए ATTS एडमिनिस्ट्रेटिव ट्रेड ट्रेनिंग स्कूल भिजवाया जाएगा, वहाँ पर आप प्रोवोस्ट की ट्रेनिंग करेंगे, उसके बाद आपकी डिप्लॉयमेंट हो जाएगी, मुख्तलिफ बेसिस के ऊपर आपकी पोस्टिंग्स हो जाएंगी P&S यूनिट्स के अंदर या बेसिस के अंदर, प्रोवोस्ट क्वार्टर्स के अंदर आपको वहाँ पर डिप्लॉय कर दिया जाएगा और आपसे प्रॉपरली ड्यूटी एयरफोर्स लेगी, ठीक है जनाब। और अब हम आगे प्रोसीड करते हैं, इसके बाद के क्या हालात और वाकयात हैं। तो देखें कौन से लोग हैं जो कि एयरफोर्स में एज ए प्रोवोस्ट एनसीओ नहीं बन सकते, जो मेडिकली अनफिट हैं या जिनका डिसिप्लिन ठीक नहीं है, जिनका बिहेवियर लड़ाकू खान है, झगड़ालू खान है, तो वो लोग बिल्कुल कामयाब नहीं होंगे, नोट कर लें। और अगर किसी को कहीं किसी जगह पे वो 3 दफ़ा अपीयर हो चुका है और 3 चांस अवेल कर चुका है एयरमैन के, तो फिर भी वो अप्लाई नहीं कर सकता है। और अगर वो बच्चे जिन्होंने गलती से अपने डॉक्यूमेंट्स के अंदर कोई फॉर्जरी की है, ठीक है, उनके अंदर रबिंग करते रहते हैं, रिकॉर्ड चेंज करते रहते हैं, तो वो गलत इन्फॉर्मेशन देंगे तो वो भी बंदे अनफिट हैं और इनएलिजिबल हैं फॉर एयरफोर्स।
और वो ऐसे लोग कुछ नंबर फाइव पे हम देखें तो जिनकी कन्विक्शन हुई है सिविल कोर्ट से, कोई उनको अदालत ने सजा दी है, तो फिर भी जनाब वो शामिल नहीं हो सकते हैं पाकिस्तान एयरफोर्स में एज ए प्रोवोस्ट एंड सीओ। गॉट रजिस्ट्रेशन मोर देन वन सिलेक्शन सेंटर, एक से ज़्यादा सिलेक्शन सेंटर के ऊपर अगर किसी ने रजिस्ट्रेशन करवाई तो फिर वो भी इनएलिजिबल हैं। और कुछ ऐसे लोग जो कि ऑलरेडी किसी गवर्नमेंट जॉब से डिसमिस या रिमूव हुई हैं तो वो भी अप्लाई नहीं कर सकते हैं पाकिस्तान एयरफोर्स में एज ए प्रोवोस्ट एंड सी ओ। देन बेटा देखें जो आपकी नेचर ऑफ जॉब है, मैंने आपको बता दी है कि आपकी ड्यूटी मैक्सिमम प्रोस्ट स्क्वाड्रन होते हैं जो एयरफोर्स के पुलिस स्टेशन होते हैं, कॉमन सेंस में आपको यही कहूँगा, उनके अंदर आपकी ड्यूटी होगी, सिक्योरिटी के ऊपर आप मामूर होंगे, गेट के ऊपर एंट्री एग्जिट आपने देखना होगा, यही आपकी ड्यूटी है। बेहतरीन किस्म की माशाल्लाह जॉब है, आप अथॉरिटेटिव हैं लेकिन आपने बड़ा चौकस रहना है वहाँ पे। और इसके अलावा जो इन्वेस्टिगेशन की यूनिट्स होती हैं डिफरेंट, प्रोवोस्ट एंड सिक्योरिटी है, प्रोटोकॉल है, उसके अंदर भी आपकी पोस्टिंग हो सकती है, वो भी तजर्बे की बुनियाद पर आपको लिया जाएगा। तो लिहाजा आपकी बेहतरीन जॉब है माशाल्लाह, एक प्राइड यूनिफॉर्म आप पहनेंगे और एयरफोर्स को आप रिप्रेजेंट करेंगे, ठीक है। सर्विस की जो ड्यूरेशन है 25 इयर्स होती है, लेकिन फिर भी एयरफोर्स की अपनी पॉलिसीज रिवाइज होती रहती हैं, मिनिमम और मैक्सिमम अकॉर्डिंगली आपसे सर्विस भी ली जाएगी। और अलाउंसेज और आपकी जो पेमेंट है, सैलरी है, वो भी पाकिस्तान एयरफोर्स की पॉलिसीज के मुताबिक आपको दिया जाएगा। फ्री अकोमोडेशन है, मेसिंग फ्री है आपके लिए, खाना पीना रहायश तमाम सहूलियात हैं। और आप बग़ैर शादी के, भाई शादीशुदा हो के आप अप्लाई नहीं कर सकते हैं, ठीक है, यू शुड बी अनमेरिड। कहीं अगर आप शादी ज़्यादा हुई है और आपने अप्लाई कर दिया और ट्रेनिंग के दौरान पता चल गया कि जनाब तो चार पांच बच्चों के बाप हैं, तो फिर तो जनाब आप वहाँ से आपको डिस्चार्ज फ्राम सर्विस ऑन डिसिप्लिन ग्राउंड्स कर दिया जाएगा जनाब। तो फिर जाएँ जी मियाँ बीवी के पास, घर में इंजॉय करें, आपने इधर क्या करना है। लिहाजा नोट कर लें, कोई भी बच्चा अगर मेरिड है तो ही कैन नॉट अप्लाई फॉर एयरमैन आर एज ए प्रोवोस्ट एंड सीओ इन पाकिस्तान एयरफोर्स। देन वी प्रोसीड टू द नेक्स्ट, जो अलाटमेंट ऑफ सर्विस अकोमोडेशन है। हाँ, आप ट्रेनिंग कर लें, ट्रेड मिल गया, पोस्टिंग होगी, उसके बाद जनाब आप अपनी शादी करें, एक करें, दो करें, तीन करें, जनाब शादियां करें और फिर सर्विस अकोमोडेशन लें और उसके अंदर रहें, इंजॉय करें अपनी लाइफ को और पाकिस्तान एयरफोर्स और मुल्क कौम की खिदमत भी करें, ठीक है जनाब। नेक्स्ट, अगर आप बड़े हो जाते हैं माशाल्लाह, जेसीओ लेवल पे, अफसर लेवल पे पहुँचते हैं, आपके बच्चे हो जाते हैं, ठीक है, तो फैमिली है उनकी जो ट्रीटमेंट है आपकी अपनी है, पेरेंट्स की है, सब पीएफ हॉस्पिटल से, मिलिट्री हॉस्पिटल से, नेवल हॉस्पिटल से आपकी ट्रीटमेंट तमाम लोगों की फ्री ऑफ कॉस्ट है। ये भी आपको एक एडिशनल पर्क्स एंड प्रिविलेजेस हैं आपके लिए। देन अगर देखा जाए तो ग्रुप इंश्योरेंस हैं, इनलैंड कोर्सेज हैं और आपको पोलीग्राफी के कोर्सेज भी करवाए जा सकते हैं, आपके एयरफोर्स के अंदर भी कोर्सेज हैं और आपको इस्लामाबाद पुलिस के साथ भी अटैच करके कोर्स कराया जाएगा, फॉरन अमेरिका में भी भेजा जा सकता है आपको, किसी दूसरे मुल्क में भी आपको कोर्स के लिए, डेपुटेशन के लिए भेजा जा सकता है, तो उसकी भी चांसेस हैं। और इसके अलावा जनाब रेलवे के ऊपर, एयर टिकट्स के ऊपर आपको 50% रायत है, एयरफोर्स के अपने 7-30 के ऊपर आपकी बिल्कुल फ्री ट्रैवलिंग है पूरे पाकिस्तान के अंदर, जहाँ जहाँ भी आप मूव करना चाहें। स्पेशल कोटा है आपके बच्चों के एडमिशन के लिए मुख्तलिफ स्कूलों के अंदर, कॉलेजेस और यूनिवर्सिटीज़ के अंदर, रिजर्व सीट्स के ऊपर आपको बाकायदा से प्रायोरिटी दी जाती है और आपके बच्चों को वहाँ पे प्रॉपर्ली अकोमोडेट किया जाता है। ट्रैवलिंग फैसिलिटीज़ हैं, हज और उमरा के लिए कंसेशनल हैं और मेंबरशिप भी आप ले सकते हैं पाकिस्तान एयरफोर्स की, जो भी हाउसिंग स्कीम्स हैं, रेजिडेंशियल स्कीम्स हैं, उसके अंदर आप अपना प्लाट परचेज कर सकते हैं, उस प्लाट के ऊपर अपना घर बना के अपनी फैमिली बच्चों के साथ भी वहाँ पर रहायश पज़ीर हो सकते हैं। डियर स्टूडेंट्स, ये था प्रोवोस्ट एन सी ओ के बारे में जो कि मैंने आपके साथ डिटेल सारी शेयर की हैं। मुझे उम्मीद है कि तकरीबन आपको सारे सवालात का जो जवाब हैं वो मिल गए होंगे। अगर फिर भी आप प्रोवोस्ट एन सी ओ ज्वाइन करना चाहते हैं तो आप हमारी अकेडमी को ज़रूर ज्वाइन करें, शाइन लीडर्स अकेडमी रावलपिंडी, यहाँ तशरीफ़ है। इंशाल्लाह हम आपको उन्हीं गाइडलाइंस के ऊपर तैयार करेंगे जिन गाइडलाइंस के ऊपर पाकिस्तान एयरफोर्स आपके टेस्ट कंडक्ट करती है, और इंशाल्लाह ताला अज़ीज़ हम आपको मुकम्मल तरीके से तैयार करके, कोचिंग करके भेजेंगे और इंशाल्लाह आप कामयाब और कामरान होंगे। और इंशाल्लाह इसी कामयाबी और कामरानी के बलबूते पर आप मेरे इस मुल्क कौम की खिदमत भी करेंगे और पाकिस्तान एयरफोर्स का एक बेहतरीन फ़र्द साबित होंगे और आप एक मुहब्ब वतन पाकिस्तानी साबित होंगे और इंशाल्लाह मुल्क कौम की तामीर में हमारा हिस्सा भी शामिल हो जाएगा। मे अल्लाह ब्लेस यू ऑल, मे अल्लाह सक्सीड यू एंड हैव शेयर, प्लीज़ शेयर आवर चैनल शाहीन लीडर्स अकेडमी एंड आल्सो सब्सक्राइब आवर चैनल टू हैव द फ्रेश वीडियोस व्हिच आर कमिंग अहेड इन द फ्यूचर। थैंक यू वेरी मच, बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़। पाकिस्तान एयरफोर्स जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद।